अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा पार्सल जो है आपने भेजा था, अल्हम्दुलिल्लाह ये आज अभी जो है मुझे मिला है, मुझ तक पहुंच गया है। ये मेरा पार्सल है जो मैंने मंगवाया था। ये रज़ा परफ्यूम कॉमर्शियल मार्केट रावलपिंडी से ये मेरा पार्सल मंगवाया था। ये मैंने अत्तर मंगवाई थी ओद शमसाए। बहुत ही प्यारी इसकी जो है ना फ्रेगरेंस है, बहुत ही प्यारी इसकी खुशबू है। और ये एंजल है, इसकी भी बहुत ही अच्छी जो है ना स्मेल है, इसकी खुशबू है, इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू है। और ये मेरा फेवरेट है शमसा। ये शमसा है मेरा फेवरेट। ये तो इन दोनों से